हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सभी लोग। एक नया नोटिस आया है एसएससी की वेबसाइट पे। दिस इज़ रिगार्डिंग कांस्टेबल जीडी इन सीएपीएफ, एनआईए एंड एसएसएफ एंड राइफलमैन इन असम राइफल्स एग्जामिनेशन 2018। ठीक है, आप लोगों को पता है इसकी कुछ वैकेंसीज भरी थी। वैकेंसीज भरने की वजह से जिन लोगों ने टियर 1 क्वालिफाई किया था उसमें 19,101 कैंडिडेट्स को और जोड़ दिया गया था, जिनका अभी पीएचटी या फिर अगर हम बात करें पीईटी होना बाकी है। ठीक, तो उनकी डेट आ चुकी है 3 फरवरी से लेके 20 फरवरी के बीच में। उन सभी लोगों का जो 19,101 कैंडिडेट्स हैं उनका पीएचटी फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट एंड फिजिकल एंड्योरेंस टेस्ट होना है, जिसमें अगर हम फीमेल कैंडिडेट्स की बात करें तो वो 8431 है और मेल कैंडिडेट्स की बात करें तो वो 10,670 है। ठीक है, इसके एडमिट कार्ड्स आ चुके हैं। आप www.crpf.gov.in पे जाके वहाँ से अपने एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हो। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं लिंक डाल दूंगा। ठीक, इसमें कुछ और इन्फॉर्मेशन भी दे रखी है। जो ये 19,734 एक्स्ट्रा लोग ऐड किए गए थे उनमें से 906 कैंडिडेट्स का पीएचटी एंड पीईटी ऑलरेडी हो चुका है, जिनमें से अगर हम बात करें 633 कैंडिडेट्स अपीयर हुए थे देने के लिए। उनमें से क्वालिफाई किया था 292 लोगों ने और 341 कैंडिडेट्स वहाँ पे डिस्क्वालीफाई हो गए थे। तो जो ये 341 कैंडिडेट्स हैं उन्हें दोबारा मौका नहीं दिया जाएगा। और अगर हम बात करें यहाँ पे कितने लोगों का था, 906 लोगों का ऑलरेडी हो चुका है। 906 में से अपीयर सिर्फ 633 हुए थे। जो बाकी के लोग बच गए थे वो लोग भी अपना पीएचटी या पीईटी अब दे सकते हैं। ठीक है, आप अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड करोगे वहां से और पीएचटी एंड पीईटी इन डेट्स के बीच में दे सकते हो। तो अगर आपका कोई फ्रेंड हो जो कांस्टेबल जीडी के लिए जिसने अप्लाई किया हो, पेपर दिया हो और वो एलिजिबल हो, तो वहां पे इन डेट्स के बीच में अपना पीएचटी एंड पीईटी दे सकता है। आप उस तक ये इन्फॉर्मेशन कन्वे कर देना। ठीक है, और एक इंपॉर्टेंट नोटिस और है। देखो, कुछ लोगों का ये मानना था कि उन्हें कॉल्स आ रही हैं और वो लोग कह रहे हैं कि कुछ पर्टिकुलर पैसे देने के बाद आपका सिलेक्शन करा दिया जाएगा इन कांस्टेबल जीडी। तो इसके लिए एक नोटिफिकेशन आया है एसएससी की तरफ से। आप यहाँ पे देखोगे एसएससी ने सीधा कहा है, इट हैज कम टू द नोटिस दैट सम कैंडिडेट्स आर बीइंग अप्रोच्ड फॉर गिविंग ब्राइब बाय टाउट्स फॉर देयर सिलेक्शन इन जीडी exam 2018. In this regard, it is reiterated that candidates need not to believe in such fake claims, promises given by touts and do not pay any money for selection. In case they receive any phone calls, they should intimate name, address, phone number of callers on CRPF helpline number or email on given details. मतलब अगर आपको किसी इस तरह का फ़ोन आता है कि इतने पैसे दे दो, हम आपका सिलेक्शन करा देंगे इस पोस्ट के लिए, तो आपको क्या करना है, आपको उनकी बातों में बिल्कुल भी नहीं आना है। ठीक है, वो आपको कोई सिलेक्शन नहीं कराने वाले। आपको क्या करना है, उनकी कंप्लेन करनी है। आपको उनका नाम, फ़ोन नंबर, ये सारी डिटेल्स कहाँ पे सेंड करनी है, या तो आप हेल्पलाइन नंबर जो कि है 01126160255, इस पर कॉल करके आपको बताना है। वरना ये ईमेल आईडी दे रखी है, ये बिल्कुल क्लियर नहीं है। इस ईमेल आईडी पे आप रिपोर्ट कर सकते हो। ठीक है, तो अगर किसी भी तरह का कॉल आता है आपको रिगार्डिंग की जॉब दिला दी जाएगी, इतने पैसे दे दो, तो आपको बिल्कुल भी अटेंड नहीं करना है और बल्कि रिपोर्टिंग कर देनी है उसकी। ठीक है, एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन और है। जिन्होंने एसएससी सीजीएल 2019 के लिए अप्लाई किया था नॉर्थ वेस्टर्न रीजन से, वो लोग अपना एप्लीकेशन स्टेटस चेक कर सकते हैं। मतलब उनकी एप्लीकेशन एक्सेप्ट हुई है, रिजेक्ट हुई है, वो यहाँ पे आप चेक कर सकते हो। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक डाल दूंगा, आप डायरेक्टली उस लिंक पे जाके देख सकते हो कि आपका एप्लीकेशन का स्टेटस क्या रहा है। बाकी रीजन्स का भी नहीं आया है एप्लीकेशन स्टेटस, नॉर्थ वेस्टर्न रीजन का ही आया है। 2-3 दिन पहले आ गया था, मैं वेट कर रहा था कि बाकी रीजन्स का भी आ जाए तो मैं एक साथ ही वीडियो बना के आपको बता दूं। लेकिन अभी हम बात कर ही रहे थे कांस्टेबल जीडी की, तो मुझे लगा ये इन्फॉर्मेशन भी आपको साथ के साथ कन्वे कर देता हूँ। बाकी जब सब रीजन्स का आ जाएगा तो मैं एक बार आप सभी लोगों को फिर बता दूंगा। ठीक है, तो आपसे यही विदा लेता हूँ। आपका दिन शुभ हो। जय हिंद।